हाँ, हामिद पंजवानी सर। आपको क्या तकलीफ है सर? तकलीफ में ऐसी कमजोरी टाइप में कहीं सो जाता, नींद आते रहती है, या ड्राउजीनेस बोलते जैसा फ्रेशनेस नहीं रहता, या और पैर में मुंगिया चढ़ती है। अच्छा, मुंगिया चढ़ती, नमनेस होता है। तो एक दो चढ़ती, नसें भी चढ़ती, क्या बोलते हैं, या नसों का दबाव बना रहता है, या नमनेस होता है हाथों में और पैरों में, है ना? और यहाँ पर फ्रोजन शोल्डर वगैरह, शोल्डर में कुछ पेन है ना? ओके, हम चेक करेंगे, है ना? और उसके बाद में हम ट्रीटमेंट भी करते हैं, ठीक है? हम चेक करते हैं सर, आप बताइएगा हमें। है दर्द थोड़ा है यहाँ पर? ओके, यहाँ पर अच्छा, यहाँ थोड़ा ज्यादा है, शोल्डर में भी थोड़ा सा, यहाँ पर भी स्टिफनेस है, और अपर बैक में या नहीं होता है? बहुत टफ है ना, ये पूरा फ्रोजन दिख रहा है ना? ये देखिए, ये देखिए, हाँ, अब ये उनका हाथ देखिए सर का, और ये हाथ, हाँ, ये हाँ, ये पूरा फ्रोजन हो गया है, तो हम इसको ट्रीटमेंट के बाद यहाँ लग जाते हैं। हाँ, पक्का लग जाएगा, आप देख लेना। ये अलग होता है, ये देखिए, ये अलग होता है, और ये अलग है, है ना? ये अलग है, और ये मूवमेंट ही अलग है ना? ये और also, हाँ, और ये भी मूवमेंट अलग है। देखिए, अब ये हमारे पेट को टच कर रहा है सिर्फ, है ना? ये अभी ट्रीटमेंट के बाद में यहाँ पर टच करेगा, पक्का। बल्जिनेस है, पर है ये तो बहुत नीचे है। ओके, निकल जाएगा। ये पैर देखिए छोटा हो गया है, आप देखिए, और ये है ना, ये, हाँ, ये, और ये राइट पीछे भी गया है, इधर देखा बेटा, आगे से गया है, और हाँ हाँ, और ये आ गया है ना, एक आधा इंच का, तो उसको भी हम देखते हैं ना, ये भी देख लीजिए, बराबर बराबर आ गया, नीचे सांस को, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, बाल खींचे, ओके, ये देखिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, रिलैक्स, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे देख लीजिए, अभी हाथों को भी देख लीजिए, कहाँ तक गए सर? अभी ये भी देख लीजिए, और पीछे भी हम चेक करेंगे, यहाँ तक थे, अब देख लीजिए कहाँ तक है, ओके, ये भी देख लीजिए, ओके, ये भी देख लीजिए, और पीछे भी देख लीजिए, ये देखिए, जो यहाँ पर जो स्टिफनेस था शोल्डर में, यहाँ पर
और यहाँ पर वो सब निकल गया है यहाँ से, और ये यहाँ से, है ना? Yes, चलने में भी फर्क पड़ता है, बिल्कुल अलाइनमेंट हो गया ना सर, आधा इंच का पैर ऊपर था वो। महसूस होता है। तो दोनों पैर को एक अलग ही महसूस होता है। गुड, थैंक यू। कैसा बहुत महसूस हो रहा है? बहुत अच्छा, वाकई ही चेंज है। वाकई से। यानी अपन चल रहे हैं, पहले चलने में और अभी के चलने में बहुत फर्क है। यानी अपन सोच नहीं सकते कि अपन इतना हवा में उड़ते, बोलते हैं ना, हवा में उड़े जैसा लग रहा है। वाकई वाकई पैर ऐसे जमीन पे बहुत अच्छा है, नहीं तो प्रेशर था वो। या गुड बेटा, गुड गुड गुड। बेटा इधर से यस, सर्वाइव। तक जाते थे, अभी कहाँ तक जाते ये सभी तो इज ओके, इस सभी यानी फुल मूवमेंट्स है। ओके। और जो आपका पैर ऊपर नीचे हो नीचे गया तो हाँ वो सही हो है, गया। सही हो एकदम, यानी अभी तो कोई दर्द तो महसूस नहीं हो रहा, एकदम कुछ भी। कितना परसेंट आपको? मेरे को तो इस अभी तक तो यानी फुल जैसे ही लगता है, अभी दे पता नहीं। हाँ यस, थैंक यू। मैं परसों मिसेस को लेके आया था, वो देख के आज मैं खुद आया, मैं अपने दोस्तों को भी लाया हूँ। इट्स गुड, बहुत अच्छी चीज है ये। असली अभी दुनिया से कटी हुई चीज है या पता नहीं है, कम से कम नासिक वालों से तो कटी हुई है ये, तो शायद अपन इसमें अच्छा वर्क करेंगे ऐसा लगता है। थैंक यू, थैंक यू सो मच। या